मिस्टर रोहित, आपको किसी ने फोन किया है, कृपया करके उनका कॉल रिसीव कीजिए। हेलो मिस्टर रोहित, आप कहाँ पे हो? कोई आपको दिल से याद किया है, कृपया करके जल्द से जल्द उनका फोन उठाए। रोहित भाई, आपसे कोई जरूरी बात करना चाहता है, वो आपको तब से फोन कर रहा है। मिस्टर रोहित, प्लीज उनकी बात को समझिए और अपना जरा सा टाइम निकालकर उनका फोन उठा लीजिए। मिस्टर रोहित, प्लीज पिक अप द फोन, पिक अप द फोन।